Assalamu alaikum and welcome back. This is your course Operation Strategy. Your course code is 563 and I am Dr. Reen Salman. I hope you're doing well and the course is going smooth. You are doing your reading and still maintaining the routine of getting into what is happening at the moment in terms of operations. Agar nahi, toh I just came across a very interesting news about Microsoft. Jis tarah aapko Apple ke andar Siri आती है, अगर इफ यू हैव सीन आयरन मैन, उसके अंदर आपको वो था, उसका जार्विस था. सो सिमिलरली माइक्रोसॉफ्ट हैज कमिंग अप विद कार्टून या समथिंग लाइक दैट, एंड दिस इज बेसिकली योर कंप्यूटर एडेड, लाइक इट विल हेल्प यू एनीवेयर, जो भी आप उसको कहेंगे वो आपके लिए करेंगे. सो इट्स जस्ट लाइक योर सेक्रेटरी. So Microsoft is making that breakthrough and I'm sure it's going to be a good one. As I said, after Bill Gates and now with the coming of Satya Nadal, a lot of new changes are coming in Microsoft, and I'm hoping that ye wala jo experiment hai, that is also going to be very successful. But in the meantime, what you can see that Google or just Apple started with the cloud computing, not with the cloud computing, with the iCloud. Similarly, Android ne apna start kar diya hua hai, and now all your data is being saved. So therefore, such kind of operations, such kind of operational strategies, jo ke aapko kya kar deti hain, comfortable kar deti hain, to companies ke ekdam portfolios kar jati hain, wo rise ho jati hain, increase ho jati hain, because such benefits are always what the customers are looking forward to. Now, moving on to what we studied in the last lecture, that was lecture 25. We talked about that why companies go global. Ab iske andar tha ki jo companies ka global hona, as I said ki jo globalization is a phenomena and you can't stop yourself. If something is happening, you can't say ki jo agar bahar music baj raha hai to you can't listen to it unless and until ke aapne apna pura wo soundproof kiya hua room. So it's just like a music, it is definitely going to come to your ears, and either you can enjoy it or you are going to dislike it, but you can't stop it. So globalization ka bhi yahi phenomena hai, that we cannot stop it. It is going to increase, it is going to make the world interconnected with each other at a much faster pace the way it used to be earlier. To iska impact kya hota hai? Sabse bada impact aapko apni businesses pe nazar aata hai. जो इंडियन फूड था वो आप यहाँ पे आराम से खा सकते हैं, चाइनीज़ आपको यहाँ पे मिल जाता है. सो जो था कि जी आपको चाइना जाके वो प्रोडक्ट मिलेगा, यू कैन ईजली ऑर्डर इट एंड यू कैन हैव इट ओवर हियर. आपको जो यूएस में चीज़ें मिलती हैं वो आपको इस वक्त पाकिस्तान में भी अवेलेबल हैं बिकॉज ऑफ वेरी गुड ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम. नाउ द थिंग इज कि व्हाई कंपनीज आर गोइंग ग्लोबल, हमने ये रीजंस कुछ एक्सप्लोर किए थे और हमने उसमें कहा था कि जी सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट पार्ट है कि जी उसके हम टैंजिबल्स से इनटैंजिबल्स की तरफ गए थे, और टैंजिबल रीजन आपको नजर आता दैट इज बेसिकली कि जी आपकी कॉस्ट्स की रिडक्शन हो जाती है. देयर इज लॉट ऑफ रिडक्शन ऑफ कॉस्ट्स, देन इट इम्प्रूव्स योर सप्लाई चेन, उसके बाद इट प्रोवाइड्स बेटर गुड्स एंड सर्विसेज, देन यू अंडरस्टैंड द मार्केट्स, देन there is learning to improve operations, uske baad attract and retain global talent. So these are the reasons ke ji companies global kyun hoti hain, why companies go for from international companies their characteristic become multinational. Ab there are a lot of companies which you have seen recently in Pakistan which have gone global, Pakistani companies. Aapko yahan pe kai aise foreign companies nazar aati hain which are actually operating in Switzerland, लेकिन यहाँ पे आपको उनका प्रोडक्ट्स मिलते हैं. नेस्ले हो गया, यूनिलीवर हो गया, प्रॉक्टर एंड गैम्बल हो गया, पेप्सी हो गया, कोको का, रेकमेंड कीजर हो गया, देर आर सो मेनी अदर कंपनीज. सो द कंपनीज का ये क्या है, दैट इज एक्चुअली बेनिफिट, क्योंकि मार्केट उनकी क्या हो जाती है, एक्सपैंड हो जाती है. अब वंस यू आर टेकन अ स्टेप कि जी मुझे अब जाना है फ्रॉम ग्लोबल, फ्रॉम लोकल से मैं ग्लोबल पे जाना चाह रहा हूँ, यानी आई वॉन्ट टू
बिकम ए मल्टी नेशनल कंपनी, तो उसके लिए कुछ स्ट्रैटेजीज हमने डिस्कस की थी, और भी हमने बहुत कुछ किया था, बट दीज वर द मेजर पॉइंट्स जो कि आपने देखना है कि वो स्ट्रैटेजीज कौन कौन सी हैं. और उन स्ट्रैटेजीज के अंदर जो सबसे पहली स्ट्रैटेजी थी कि जी आप जो यूज़ कर सकते हैं, फिर रिमेंबर कि एक हमने मेट्रिक्स बनाई थी, लो कॉस्ट हाई कॉस्ट, लो प्रोडक्ट एंड हाई प्रोडक्ट डिफरेंशिएशन. सो उसके अंदर हम क्या कर रहे थे कि देयर इज़ एन इंटरनेशनल स्ट्रैटेजी. नंबर टू वाज योर ग्लोबल स्ट्रैटेजी, नंबर थ्री वाज योर मल्टी डोमेस्टिक स्ट्रैटेजी, एंड नंबर फोर वाज योर ट्रांसनेशनल स्ट्रैटेजी. सो दीज आर द फोर स्ट्रैटेजीज इन ऑपरेशंस जो कि आपकी कंपनीज यूज़ करती हैं इन ऑर्डर टू गो टू बी ग्लोबल. ठीक है, और आप इनमें से कोई भी यूज़ कर सकते हैं, कोई भी मिक्स यूज़ कर सकते हैं. यू कैन एक्चुअली टॉक अबाउट कि जी हम पहले ये वाला करेंगे, वी विल यूज़ द इंटरनेशनल स्ट्रैटेजी, देन वी गो फॉर द ग्लोबल स्ट्रैटेजी. आप इस तरह की कॉकटेल भी बना सकते हैं. सो दैट इज़ बेसिकली द जेस्ट और द रीकैप ऑफ आर लास्ट लेक्चर कि वाई कंपनीज आर गोइंग ग्लोबल. उसके बाद आई वॉन्टेड टू टॉक अबाउट अनदर इम्पॉर्टेंट आस्पेक्ट, दैट वॉज योर इन्वेंट्री मैनेजमेंट. और ऑपरेशन स्ट्रैटेजी के अंदर आपकी जो इन्वेंट्री मैनेजमेंट है, दैट इज़ रियली इम्पॉर्टेंट. वाई इट इज़ इम्पॉर्टेंट, बिकॉज आपकी दो किस्म की इन्वेंट्रीज आ रही होती हैं. नंबर वन इन्वेंट्री इज़ बेसिकली जब आपका रॉ मटेरियल होता है, रॉ मटेरियल की भी आपने इन्वेंट्री करनी है. आपको पता होना चाहिए आपके पास कितना रॉ मटेरियल है, सो दैट इट एक्चुअली हेल्प्स यू इन टर्म्स ऑफ प्रोडक्शन. सेकेंडली आपकी आ जाती है इन्वेंट्री ऑफ योर फिनिश्ड गुड्स. अब अगर फिनिश गुड्स की इन्वेंट्री आपकी भरती जा रही है एंड यू हैव नो आइडिया व्हाई इट्स इंक्रीजिंग, सो दैट इज़ ऑल्सो एन अलार्मिंग साइन. यू नीड टू हैव अ वेरी क्लियर कट इम्प्रेशन के लिए, अगर आपकी इन्वेंट्रीज ज़्यादा होती जा रही है ऑफ फिनिश गुड्स, इट मीन्स के मार्केट में आपके प्रोडक्ट की डिमांड कम है, पीपल आर नॉट विलिंग टू बाय योर प्रोडक्ट. सो आपको कुछ ना कुछ काम करना पड़ेगा विद रेफरेंस टू योर मार्केटिंग, विद रेफरेंस टू योर सेल्स टीम्स. सो आपको कुछ ना कुछ करना पड़ेगा सो दैट लो वो वाली इन्वेंट्री क्या हो, रिड्यूस हो. आपकी सप्लाई चेन में भी इफेक्टिव नहीं है, मे बी ऑर्डर चला जाता है और ऑर्डर आपके पास आने तक को बहुत ज़्यादा टाइम लगता है. सो यू माइट हैव टू लुक एट योर इंटरनल सप्लाई चेन्स ऑल्सो, एक्सटर्नल सप्लाई चेन्स ऑल्सो. सो देर आर सो मेनी थिंग्स. सो इन्वेंट्री मैनेजमेंट इन द पास्ट सो मेनी ईयर्स, इट हैज़ बिकम अ वेरी इंपॉर्टेंट डिसिप्लिन. क्योंकि अगर आपने अच्छी इन्वेंट्री मैनेजमेंट की हुई है तो आपको पता होता है वेयर यू आर एग्जैक्टली स्टैंडिंग और वेयर यू आर गोइंग टू हेड आउट. नाउ टोयोटा में ये थे मौसूफ और इन्होंने क्या कहा कि वेस्ट इज एनीथिंग अदर दैन द मिनिमम अमाउंट ऑफ इक्विपमेंट, मटीरियल्स, पार्ट्स, स्पेस, वर्कर्स टाइम विच आर एब्सोल्यूटली एसेंशियल टू एड वैल्यू टू द प्रोडक्ट. यानी जो चीज़ें आपको कम्प्लीटली एसेंशियल हैं, जो आपने रखी हुई हैं फॉर द प्रोडक्शन ऑफ योर गुड्स एंड सर्विसेज, उनके अलावा जो भी चीज़ है दैट इज़ ऑल वेस्ट. दैट्स वाई दैट्स वॉट दैट इज़ द फिलोसफी ऑफ टोयोटा, कि आपने अपना वो जो है वेस्ट इतना मिनिमम रख देना है कि जो भी आप चीज़ इस्तेमाल करें दैट इज़ एग्जैक्टली बींग यूटिलाइज इन द प्रोडक्शन ऑफ गुड्स एंड सर्विसेज. सो दैट्स वाई इफ यू सी कि टोयोटा इज़ वन ऑफ द पायनियर कंपनीज विच हैज़ इंट्रोड्यूस द कॉन्सेप्ट ऑफ लीन मैनेजमेंट, पोकोयोके टेक्निक्स और ऑल दीज, ये जो जहाँ पर वेस्ट मिनिमाइजेशन की आ जाती हैं, दैट इज़ बेसिकली कमिंग फ्रॉम द जापानीज. अब इफ वी कंसिडर वेस्ट्स कौन कौन से होते हैं, आपके वेस्ट्स हो सकते हैं नंबर वन ओवर प्रोडक्शन. ठीक है, आपने ओवर प्रोडक्शन कर दी एंड दैट इज़ योर वेस्ट, क्योंकि उसकी ज़रूरत नहीं थी, यू स्टिल प्रोड्यूस्ड इट. देन वेटिंग, then your transportation, inefficient processing, then you have inventory, then you have unnecessary motion, and you have product defects. These are all types of wastes jo ke kisi bhi production unit ke andar ho rahi hoti hain. Ab what is an inventory? Ab inventory ka jo concept hota hai, that is a very comprehensive and it has been evolved with time. अब जो हम इन्वेंट्री को डिफाइन करते हैं, हम इन्वेंट्री को क्या कहते हैं, इट इज़ अ फिजिकल रिसोर्स दैट अ फर्म होल्ड्स इन स्टॉक विद द इंटेंट ऑफ सेलिंग इट और ट्रांसफॉर्मिंग इट इनटू मोर वैल्यूएबल स्टेट. ठीक है, सो एक ऐसी वो होती है, जगह होती है जहाँ पे फर्म ने अपनी चीज़ें रखी होती हैं, आइदर उनको बेचने के लिए या उनके अंदर वैल्यू एडिशन करने के लिए. यानी दोनों चीज़ें आ गई, आपका रॉ मटेरियल भी आ गया और आपका फिनिश गुड भी आ गया. On the other side, आपका inventory system क्या होता है? It is the set of policies and controls that monitors
levels of inventory and determines what levels should be maintained, when stock should be replenished, and how large orders should be. यानी आपने एक अपना इन्वेंट्री मैनेजमेंट सिस्टम बनाया होता है, हर ऑर्गेनाइजेशन के पास होता है, एवरी हाउस हैज. अगर आप अपना देखें, आपकी पर मंथ अगर ग्रोसरी शॉपिंग होती है तो आपकी वालदा को पता होता है कि जी हमने इतनी इन्वेंट्री रखनी है कि ये आपका 30 डेज तक चल जाए, और अगर 30 डेज नहीं तो हमने 15 दिन के रखना है. अगर पेरिशेबल आइटम्स हमने 1 वीक के लिए रखने, दोबारा फिर से हम उनको एक हफ्ते बाद लेंगे. सो दैट इज़ ऑल्सो एन इन्वेंट्री मैनेजमेंट सिस्टम. Sometimes it is on the computer. जब आप बड़ी बड़ी multinationals में जाते हैं तो वहाँ पर inventory management कैसे हो रही होती है, computers के through हो रही होती है. अगर आप छोटे micro level पर देखें, अगर household में देखें, तो आपकी वैसी memory ये होती है, या आपने किसी register में लिखा होता है कि जो कि इस दफ़ा इतना साबुन आया, इतना ये आया, इतना आया. सो हाउ आपको अपने consumption pattern पता होते हैं, then you can easily use them. ठीक है. So everywhere there's an inventory management system. Now इफेक्टिव कितना है, दैट वी विल सी कि जी किस तरह हम एक अच्छा इन्वेंट्री मैनेजमेंट सिस्टम डिपिक्ट कर सकते हैं. बट द पॉइंट इज कि जी अगर आपका इन्वेंट्री मैनेजमेंट सिस्टम अच्छा है तो दैट गिव्स यू अ बेटर ऑपरेशनल प्लानिंग. लेकिन अगर आपका इन्वेंट्री मैनेजमेंट सिस्टम अगर आपका नहीं इतना अच्छा, तो आपको ये नहीं पता होता कि जी मैंने कितनी प्रोडक्शन करनी है, कितना मैंने ऑर्डर करना है, कब मेरा स्टॉक रिप्लेनिश हो रहा है. सो यू डोंट हैव एनी क्लू. सो यू नीड टू नो. आपने फौज में देखा होगा जी, देयर इज अ वेरी एवरी थिंग इज डॉक्यूमेंटेड, हर चीज़ की इन्वेंट्री मैनेजमेंट हो रही होती है, एंड दे आर मॉनिटरिंग इट, बिकॉज दैट इज़ अ ह्यूज ह्यूज इन्वेंट्री मैनेजमेंट सिस्टम. ठीक है. सो कोई भी ऐसा पॉइंट नहीं है कि आप ये कहें कि जी हमारे पास इन्वेंट्री मैनेजमेंट सिस्टम नहीं है. यू विल मैनेज इट, चाहे ये कोई छोटा एंटरप्रेन्योर है या कोई बहुत बड़ा एंटरप्रेन्योर है. एवरीवन इज हैविंग अ इन्वेंट्री एंड एवरीवन कीप्स इन इन्वेंट्री मैनेजमेंट सिस्टम. अब इन्वेंट्रीज कौन कौन सी हो सकती है? इन्वेंट्रीज कैन बी ऑफ रॉ मटीरियल्स, नंबर टू इट कैन बी ऑफ वर्क इन प्रोग्रेस WIP, उसकी भी वर्क इन प्रोसेस, उसकी भी आप इन्वेंट्री रखते हैं, या प्रोडक्ट्स होते हैं, उसके बाद फिनिश्ड गुड्स की इन्वेंट्री होती है, फिर आपकी जो मेंटेनेंस, रिपेयर या ऑपरेटिंग होती है, MRO उनको कहते हैं, उनकी आपकी इन्वेंट्री होती है. देन आपने परचेज्ड पार्ट्स एंड सप्लाइज होती है, फिर आइटम्स बीइंग ट्रांसपोर्टेड उनकी भी आप इन्वेंट्री कर रहे होते हैं, और टूल्स एंड इक्विपमेंट्स की आप करते हैं. द एवरेज कैरिंग कॉस्ट ऑफ इन्वेंट्री अक्रॉस मैन्युफैक्चरिंग इन द USA इज 30-35% ऑफ इट्स वैल्यू. देयरफॉर इट इज़ अ वेरी इंपॉर्टेंट. लेकिन पता नहीं somehow हमें लगता है कि जी इन्वेंट्री इज नॉट काइंड ऑफ stylish job or it is not something important, but it is a very important part of the operations. Inventory is very important. Aur hum jo inventory wale jo supervisor hote hain, us kisam ke log hote hain, we don't think that they are in the forefront or they are contributing anything, but they are the major players which are keeping your production intact. They are the major players which are keeping the stocks and which are letting you know ki bhi ab production kare aap na kare, aap consumption itni ho gayi hai to aap itna aur material aur mangwa le. So they are basically your inventory people. Theek hai. So इन्वेंट्री मैनेजमेंट का, अब इन्वेंट्री मैनेजमेंट क्या होती है? द प्रोसेस ऑफ इंश्योरिंग दैट द फर्म हैज एडिक्वेट इन्वेंट्रीज ऑफ ऑल पार्ट्स एंड सप्लाइज नीडेड विद इन द कंस्ट्रेंट ऑफ मिनिमाइजिंग टोटल इन्वेंट्री कॉस्ट्स. अब इन्वेंट्री रखना भी क्या होता है, उसकी कॉस्ट आपकी आ रही होती है. नाउ यू हैव टू मेंटेन कि इन्वेंट्री कॉस्ट ज़्यादा ना हो, बल्कि आपको उससे रेवेन्यू कम आ रहा हो. सो वी हैव टू कीप दैट कंस्ट्रेंट इन माइंड. सो आई विल अगेन रीड इट आउट. The process of ensuring that firm has adequate inventories of all parts and supplies needed within the constraint of minimizing the total inventory cost. Aap inventory cost ko bhi kya kar rahe hote hain? Minimize kar rahe hote hain. You are not increasing the inventory management cost. Kyunki agar inventory management cost increase ho jati hai, so that basically gives you an idea ki aapke product ki market nahi hai. Aapki production kam ho rahi hai. Aap over production pe chale gaye hain. Now ये जो कॉस्ट्स होती हैं इन्वेंट्री कॉस्ट, इनमें आपकी कौन कौन सी कॉस्ट्स आ जाती हैं? नंबर वन इज़ योर ऑर्डरिंग, या इनको हम कहते हैं सेटअप कॉस्ट्स. दीज कॉस्ट्स आर यूजली फिक्स्ड ऑफ प्लेसिंग एन ऑर्डर और सेटिंग अप मशीन्स फॉर द प्रोडक्शन रन. सो ये फिक्स्ड कॉस्ट के अंदर आती हैं. ठीक है. नंबर टू आपका आ जाता है एक्विजिशन कॉस्ट्स. एक्विजिशन कॉस्ट्स क्या होती हैं? द टोटल कॉस्ट्स ऑफ ऑल यूनिट्स बॉट टू फिल एन ऑर्डर, यूजली वेरिंग विद द साइज ऑफ द ऑर्डर. देन थर्ड आपकी क्या होती है? इन्वेंट्री होल्डिंग, यानी उनको हम कहते हैं कैरिंग कॉस्ट्स.
all the costs associated with carrying parts or materials in inventory. That is basically holding cost होती है, ठीक है? अब स्टॉक आउट कॉस्ट क्या होती है कि अगर आपकी इन्वेंट्री में खाली हो जाए फिर क्या हो जाएगा, ऑब्वियसली आपको कॉस्ट उसकी भरनी पड़ेगी. द कॉस्ट ऑफ एसोसिएटेड विद रनिंग आउट ऑफ रॉ मटेरियल्स एंड पार्ट्स और फिनिश्ड गुड्स इन्वेंट्री, ठीक है? तो अगर ये इन्वेंट्री ख़त्म, अगर आपकी इन्वेंट्री में फिनिश आउट हो जाती है या ख़त्म हो जाती है, देन दैट इज़ बेसिकली योर स्टॉक आउट कॉस्ट. सो देर आर फोर काइंड ऑफ कॉस्ट. नंबर वन इज़ योर ऑर्डरिंग कॉस्ट, उसका सेटअप कॉस्ट भी कहते हैं. नंबर टू इज़ योर एक्विजिशन कॉस्ट. नंबर थ्री इज़ योर कैरिंग कॉस्ट. एंड नंबर फोर इज़ योर स्टॉक आउट कॉस्ट. अब क्या होता है कि इन्वेंट्रीज क्या होती हैं, जितनी ज़्यादा आपकी इन्वेंट्री इनविजिबल है, जितनी ज़्यादा आपकी इन्वेंट्रीज इनविजिबल हैं या आपको नहीं इतना पता कि वॉट इज़ हैपनिंग इन इन्वेंट्रीज, तो क्या होता है वो प्रॉब्लम्स का क्या कर रहा था, इट इज़ एक्चुअली कवरिंग अप. दैट इज़ नॉट गिविंग यू द राइट पोजिशन ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन. दैट इज़ नॉट टेलिंग यू कि किस किस्म की पॉलिसी इस वक्त आपने अप्लाई करनी है. इफ़ यू सी द पिक्चर, उसके अंदर फर्स्ट वाली साइड पर अगर आप देखें तो क्या है, इन्वेंट्री लेवल्स आपके हाई हैं. अब जब से इन्वेंट्री लेवल्स हाई हैं तो आपके शिप पर आराम से सेल करी, कोई इशू नहीं. लेकिन जैसे जैसे आपके इन्वेंट्री लेवल्स कम होते रहते हैं तब आपको आपकी प्रॉब्लम्स का पता चलता है, ठीक है? एंड देन यू टेल के जी स्क्रैप है, सेटअप टाइम है, लेट डिलीवरी है, क्वालिटी प्रॉब्लम्स हैं, प्रोसेस है, ठीक है? सो इन्वेंट्री हाइड्स प्रॉब्लम जस्ट एज वाटर इन द लेक हाइड्स द रॉक्स. तो आपने इनको अनकवर करना होता है, ठीक है, इन प्रॉब्लम्स को. नाउ व्हाई इन्वेंट्रीज आर नीडेड. नाउ देयर इज अ वेरी वो जैसे कहते हैं कॉमन सेंस है कि जी आप क्यों आपको इन्वेंट्रीज चाहिए होती है. नंबर वन, ताकि आपकी ऑपरेशंस क्या रहें, स्मूथ रहें, आपके ऑपरेशंस इंडिपेंडेंट रहें. बिकॉज वंस योर इन्वेंट्रीज आर हैवी और यू डू नॉट हैव इन्वेंट्री, तो आपके ऑपरेशंस क्या हो सकते हैं, उसके अंदर आपको बॉटलनेक्स आ सकते हैं. फॉर एग्जांपल, अगर मैकडॉनल्ड्स के ऑपरेशंस में अगर पोटैटोज ना हो तो आप जाएं, आप कहें जी आई वांट टू हैव फ्राइज, और वो कहते हैं जी सॉरी फ्राइज ख़त्म हो गए क्योंकि आलू हमारे ख़त्म हो गए. यू विल नेवर हियर दैट बिकॉज उन्होंने अपनी इन्वेंट्रीज को मेनटेन रखा, क्योंकि अगर पोटैटोज ख़त्म हो जाए देयर विल बी नो फ्राइज इन मैकडॉनल्ड्स. सो देयरफॉर दे विल कीप एन इन्वेंट्री लेवल जहाँ पर आपकी ये चीज़ें सप्लाई होती रहे. नंबर टू, टू मीट वेरिएशंस इन डिमांड. ईद होगी, कोक की डिमांड एकदम इंक्रीज हो जाएगी, तो एवरी वन इज़ गोइंग टू कीप हाई इन्वेंट्री. आपका अब कोई ऐसा इवेंट आ रहा है, मसलन डिमांड फॉर टमेटोज और अनियंस विल बी इंक्रीजिंग ऑन ईद अलाजा, ठीक है? सो आपकी जो डिमांड वेरिएशन है, तो जो एक शॉपकीपर है वो ये नहीं कह गया जी मैं तो उतना ही ऑर्डर लेके आया था बिकॉज आई नेवर न्यू कभी ईद आ रही है. नो, ही हैज़ टू कीप इन माइंड. और ये जो डिमांड वेरिएशन है इसको मेंटेन रखने के लिए आपको इन्वेंट्रीज चाहिए होती हैं. नंबर थ्री, टू अलाउ प्रोडक्शन स्केड्यूल फ्लेक्सिबिलिटी, ताकि अगर इन्वेंट्री पड़ी हो तो देन यू कैन ईजली वो प्रोडक्शन को आप फ्लेक्सिबल कर सकते हैं. लेकिन अगर इन्वेंट्री है ही नहीं तो फिर आप अपनी प्रोडक्शन को मेंटेन नहीं रख सकते, उसके अंदर फ्लेक्सिबिलिटी नहीं लेके आ सकते. To provide a safeguard for variations in raw material delivery. To provide a safeguard for variations in raw material delivery. For example, ये हुआ कि भी आपकी raw material की delivery होनी है and कुछ ऐसा हो गया है कि जी the raw material cannot be delivered और रास्ते block हो गए हैं या something has happened in which your delivery is not on time. अब अगर delivery के आप इंतज़ार में रहें then your customer is going. So therefore you need to have some inventory of raw material ताकि आपकी production चलती रहे, production रुक ना जाए, क्योंकि अगर आपके delivery times के अंदर delays आ रहे हैं. Take an example of a bakery. अब bakery में होता है usually it's a morning में people come for early, वो bread वगैरह ये चीज़ें में लेनी होती हैं. And what happens is that once they come तो कहते हैं अभी तक गाड़ी नहीं आई, so therefore you have to wait. Now in the early in the morning you are not going to wait. So therefore what you do is कि जी आपने अपना कुछ इन्वेंट्री के अंदर या आपने अपने स्टोरेज के अंदर कुछ चीज़ें ऐसी रखी होती हैं सो दैट आपकी बेकरी चलती रहे. सेकेंडली हो सकता है यू गो टू अ पेट्रोल पम्प. अब पेट्रोल पम्प में ये है कि जी आपके ट्रक्स कहाँ से पेट्रोल आपका आ रहा होता है, बट समटाइम्स से कि जी पेट्रोल हमारा ख़त्म हो गया, बट अदरवाइज मोस्ट ऑफ द टाइम वेन एवर यू आर देयर लाइनें लगी होंगी, बट द पेट्रोल इज़ ऑलवेज अवेलेबल, क्योंकि उन्होंने उसको
स्टोर किया होता है, उनके पास इन्वेंट्री होती है, ठीक है, टू प्रोवाइड सेफ गार्ड फॉर द वेरिएशन इन द रॉ मटेरियल डिलीवरी अगर ना हो रही हो. नंबर फाइव, टू टेक एडवांटेज ऑफ इकोनॉमिक परचेज ऑर्डर साइज. अब जब भी आप ज़्यादा चीज़ें खरीदते हैं, ठीक है, या जब आप ज़्यादा रॉ मटेरियल खरीदते हैं तो उसके अंदर आपको डिस्काउंट ज़्यादा मिलता है, और जब आप कम लेते हैं तो उसके अंदर डिस्काउंट आपका कम होता है. लेकिन जब आपने वो जैसे कहते हैं बल्क में आप चीज़ लेंगे तो उसको आपने इन्वेंट्री भी करना है. अगर आप बल्क में लेते नहीं तो आपकी कॉस्ट भी कम नहीं होगी. सो देयरफॉर इन ऑर्डर टू टेक एन एडवांटेज के भी हम पहली दफ़ा ज़्यादा ले लेते हैं, अगर हम ज़्यादा लेंगे तो हमें उसकी कॉस्ट क्या होगी, कम पड़ेगी. तो इन ऑर्डर टू मेंटेन दैट कॉस्ट यू एक्चुअली यू नीड टू हैव सम इन्वेंट्री टू गेट द एडवांटेज ऑफ दैट लो कॉस्ट. सो दैट्स वेयर यू आर रिक्वायर्ड टू हैव इन्वेंट्रीज इन एनी बिजनेस और इन एनी कंसर्न. अब इन्वेंट्रीज की भी हमने जब कॉस्ट पढ़ी तो हमने ये भी कहा कि जी इन्वेंट्रीज कॉस्ट्स यू. अब कौन कौन सी कॉस्ट हैं, होल्डिंग या कैरिंग कॉस्ट, ऑर्डरिंग कॉस्ट, शॉर्टेज एंड रॉन्ग इन्वेंट्री कॉस्ट्स, ठीक है, ये हमने कॉस्ट्स पढ़ी हैं अभी पीछे जब मैं अभी आपको डेफिनेशन करवा रहा था. अब आपके कुछ मॉडल्स हैं जब हमने इन्वेंट्री को पढ़ना है या जब हम इन्वेंट्री मैनेजमेंट को देखते हैं, तो देर आर सर्टन मॉडल्स जो कि वी ट्राई वी विल डिस्कस इट इन डिटेल. अब वो मॉडल्स कौन से हैं आपके इन्वेंट्री मॉडल्स में? नंबर वन इज़ योर इंडिपेंडेंट वर्सेज डिपेंडेंट डिमांड, पहला मॉडल. सेकंड इज़ होल्डिंग, ऑर्डरिंग एंड सेटअप कॉस्ट्स. अब इन्वेंट्री मॉडल्स फॉर इंडिपेंडेंट डिमांड में हम कौन से पढ़ेंगे? EOQ, इकोनॉमिक ऑर्डर क्वांटिटी मॉडल, मिनिमाइजिंग कॉस्ट्स, रीऑर्डर पॉइंट्स, प्रोडक्शन ऑर्डर क्वांटिटी मॉडल एंड क्वांटिटी डिस्काउंट मॉडल्स. अब कैन यू डिफाइन ABC एनालिसिस या रिकॉर्ड एक्यूरेसी, साइकिल काउंटिंग, इंडिपेंडेंट डिपेंडेंट अभी मैंने आपको बताना है, और डिस्क्राइब द फंक्शंस ऑफ इन्वेंट्री एंड बेसिक इन्वेंट्री मॉडल्स. ये भी आपको चीज़ें आनी चाहिए अगर आपने कभी इन्वेंट्री की पोजीशन के लिए अप्लाई किया. सो मोस्टली जो ABC एनालिसिस क्या होता है, EOQs क्या होते हैं, आपके जो इन्वेंट्री के लिए गए आजकल डिपेंडेंट और इंडिपेंडेंट डिमांड मॉडल्स में क्या डिफरेंस है, तो ये आपको चीज़ें पता होनी चाहिए. अब Amazon, everyone knows about it, and Amazon के ऊपर अगर आप कोई चीज़ ऑनलाइन ऑर्डर करते हैं तो आपको within 3-4 days depending के किस किस्म का कमोडिटी वो आपको प्रोवाइड कर देता है. Now Jeff Bezos ने क्या किया 1995 के अंदर, ये बिजनेस स्टार्ट किया Amazon का, और क्या बना, he became the virtual retailer. No inventory, no warehouses, no overhead, just a bunch of computers. और इतना इस बिजनेस ने एक्सेल किया, इतना एक्सेल किया कि अमेज़न को क्या करना पड़ा, एक्सेल फोर्स्ड अमेज़न टू एक्सेल इन द इन्वेंट्री मैनेजमेंट. अमेज़न इज़ राइट नाउ द वर्ल्ड वाइड लीडर इन वेयरहाउस मैनेजमेंट एंड ऑटोमेशन, क्योंकि उनके पास ऑर्डर आते रहते हैं, दे नीड टू हैव इन्वेंट्री. वो हमेशा तो नहीं वेंडर के पास जाएंगे कि हमें ये चीज़ें चाहिए. सो जो आपका वेयरहाउस मैनेजमेंट है, जो इन्वेंट्री मैनेजमेंट है, अमेज़न ने बहुत उसके अंदर प्रोग्रेस की, एंड राइट नाउ इट्स अ लर्निंग मॉडल फॉर अदर ऑर्गेनाइजेशंस के हाउ अमेज़न इज़ डूइंग इट, इस तरह बाकी ऑर्गेनाइजेशंस उससे लर्न कर सकती हैं. अब होता कैसे है, व्हाट आर द फंक्शनैलिटीज इन अमेज़न? नंबर वन, यू ऑर्डर आइटम्स, आपने कंप्यूटर पे अपने आइटम्स ऑर्डर किए, कंप्यूटर असाइंस यू ऑर्डर टू द डिस्ट्रीब्यूशन सेंटर, जो भी आपके करीबी फैसिलिटी होती है जहाँ पे आपके प्रोडक्ट्स होते हैं वहाँ पे वो आपको चला जाता है. Then lights indicate products ordered to workers to retrieve product and reset lights. So वहाँ पर light जलना पड़ती है, ये वाला order आ गया है तो kindly इसको पूरा करना. जो लोग वहाँ पर काम कर रहे होते हैं वो जो आपकी चीज़ें होती हैं जो आपने order किए थे वो ला के ला देते हैं. Then items are placed in crate with items from other orders and crate is placed on the conveyor. Barcode on item is scanned 15 times virtually eliminating error. 15 दफ़ा वो उस बार कोड को करते हैं so that कोई ये ना हो कि जी आपको गलत ऑर्डर ना चला जाए या जो चीज़ आपने मंगवाई नहीं वो आपको चली जाए. सो देयरफॉर दे ट्राई कि जी हमारा जो एरर है वो क्या हो जाए, बहुत कम हो जाए. देन क्रेट्स अराइव एट द सेंट्रल पॉइंट वेयर आइटम्स आर बॉक्स्ड एंड लेबल विद द न्यू बार कोड. देन गिफ्ट रैपिंग इज डन बाय हैंड, और ये इनकी जो कन्वेयर बेल्ट पैकिंग करते हैं 30 packages पर आवर, एक डब्बे में 30 डब्बे एक घंटे के अंदर ये पैक कर देते हैं. Boxes packed, taped, weighed and labeled before leaving the warehouse in a truck with transportation wala. And orders appears at your doorstep within a week. So that is basically how Amazon is actually fulfilling your orders. Now,
अब अगर हम दोबारा फिर से रीडिफाइन करें कि इन्वेंट्री क्या है, इट इज़ बेसिकली स्टॉक ऑफ मटेरियल्स, इट इज़ योर स्टोर्ड कैपेसिटी, लाइक आपका कंप्यूटर के अंदर जिस तरह होता है आपके जो चीज़ें हैं उनको आप किस तरीके से स्टॉक करते हैं, दैट इज़ बेसिकली योर स्टॉक ऑफ योर मटेरियल्स। अब उसके अंदर आपने ये भी देखना होता है कि मेरे मटेरियल्स की वो क्या कहते हैं कैपेसिटी कितनी है। समटाइम्स जब बड़े कंसर्न्स होते हैं, फॉर एग्जांपल बड़े बिजनेसेस, उसमें आपके वेयरहाउसेस बहुत बड़े होंगे, और अगर आपका छोटा है या आपके घरों में आपकी एक शेल्फ होती है, एक रूम होता है जिसको आप कहते हैं स्टोर, स्टोर में आपका सारा खाने पीने के सामान पड़ा होता है, सो दैट इज़ योर वेयरहाउस, दैट इज़ योर इन्वेंट्री सिस्टम। फंक्शंस ऑफ इन्वेंट्री क्या है? नंबर वन, टू डीकपल और सेपरेट वेरियस पार्ट्स ऑफ प्रोडक्शन प्रोसेस, ठीक है, दैट इज़ बेसिकली वन फंक्शन ऑफ योर इन्वेंट्री, के लिए आप क्या करते हैं, आप अलहदा अलहदा कर रहे होते हैं डिफरेंट प्रोडक्शन प्रोसेसेस को। टू प्रोवाइड अ स्टॉक ऑफ गुड्स दैट विल प्रोवाइड अ सिलेक्शन फॉर कस्टमर्स, टू प्रोवाइड अ स्टॉक ऑफ गुड्स, ठीक है, दैट विल प्रोवाइड अ सिलेक्शन फॉर कस्टमर्स। देन टू टेक एडवांटेज ऑफ क्वांटिटी डिस्काउंट कर लिया, टू हेज अगेंस्ट इन्फ्लेशन एंड अपवर्ड प्राइसेस चेंजेस। इसके अंदर भी लोग इन्वेंट्री सर्च से करते हैं, क्योंकि अगर आप मुझे पता है कि आइंदा कॉर्न की प्राइस अगर इंक्रीज हो जाएगी तो जब चीप है तो मैं ज़्यादा उसको अपने पास रख लूँगा, क्योंकि आई प्रेफर बाइंग इट एट अ चीपर प्राइस। अगर आपको ये पता है कि आपका फिनिश्ड गुड है, कोई मे बी चिप्स हैं, अगर वो आगे महंगे होने वाले हैं तो आप उनको स्टॉक कर लेते हो, आप कहते हो कि जी जब महंगे होंगे तब मैं सेल आउट करूँगा। हमने यहाँ पे फ्यूल प्राइसेस में देखा कि जी पाकिस्तान डिड फेस अ लिटिल बिट ऑफ एन फ्यूल क्राइसिस सिचुएशन, क्योंकि ऑयल कंपनीज क्या कर रही थी, दे सेल कि जी इंटरनेशनल मार्केट के अंदर ऑयल फ्यूल और कम हो जाएगा, तो इट्स बेटर कि हम बाद में खरीदें रात दिन अभी खरीदें, और अभी नहीं उन्होंने खरीदा था, दैट्स व्हाई वी हैड दिस फ्यूल क्राइसिस। सो देयरफॉर ये जो कंपनीज होती हैं ये फ्यूचर ट्रेंड्स, मार्केट ट्रेंड्स को देखते हुए भी क्या कर रही होती हैं, आपकी अपनी इन्वेंट्री की मैनेजमेंट कर रही होती हैं। अब द मटेरियल फ्लो साइकिल, अब अगर आप यहाँ से देखें, इनपुट आया, इनपुट से फिर आपने इंस्पेक्शन की, इंस्पेक्शन के बाद फिर उसने मूव होना था, मूव होने के बाद वो क्यू में लगा, फिर ऑपरेट हुआ, फिर सेटअप टाइम, फिर राना, फिर वो आपका रन टाइम आया, एंड देन यू गॉट द आउटपुट। सो दैट इज़ द होल मटेरियल फ्लो साइकिल। अब मटेरियल फ्लो साइकिल के अंदर क्या होता है, आपका इनपुट से लेके आउटपुट तक जितना आपका टाइम हो रहा था, दैट इज़ बेसिकली योर मटेरियल फ्लो साइकिल। इसमें डिफरेंट टाइप्स ऑफ टाइम्स आते हैं, वेट टाइम होता है, मूव टाइम होता है, क्यू टाइम होता है, एंड योर सेटअप टाइम एंड योर रन टाइम, ठीक हो गया। अब रिमेंबर दीज टर्म्स, ये भी वन ऑफ माई फ्रेंड्स, ही इज एन HR guy and he interviews people in the operations, aur ye uske badi pet definitions hoti hain, and he would ask ki run time kya hota hai, move time kya hota hai, queue time kya hota hai, kyunki inse bada minus a difference hai. Now let's see what is a run time. Job is at machine and being worked on, theek hai, that is your run time. Number 2, setup time kya hota hai. Job is at workstation and the workstation is being set up, ki kis jab workstation aapka taiyar hota hai. Number 3, aapka queue time hota hai. Queue time is basically job is where it should be but it is not being processed because other work procedures, that is your queue time. Iske liye humne wo efficiency lane ke liye humne kanban system apna apply kiya tha last lectures ke andar. Aur phir aapka move time kya hota hai, the time a job spends in transit, ki ji ek jagah se dusri transport time jo hota hai. Aur wait time kya hota hai, when one process is finished but the job is waiting to be moved to the next work area, theek hai. So run time, setup time, queue time, move time and wait time. Aur aapka kya hota hai, just in case inventory for safety stock. Jahan pe humne advantages padhe hain wahan pe iske disadvantages bhi hain inventory ke. अब कौन से हैं, लेट्स सी फर्स्ट वन, द फर्स्ट वन इज़ योर हायर कॉस्ट। अगर तो आइटम को आपने ख़रीद लिया है, मसलन अभी आपने ख़रीद लिया, बाद में जाके उसकी प्राइस कम हो गई, तो यानी आपने उसकी आइटम कॉस्ट उसकी हायर थी। ऑर्डरिंग या आपका जो सेटअप टाइम होता है वो आपका ज़्यादा होता है, या आपकी होल्डिंग कॉस्ट, होल्डिंग कॉस्ट ये होती है कि जी आपने उसको जितनी रखा हुआ है, जिस वेयर हाउस में रखा है, आप वेयर हाउस की इंश्योरेंस भी पे कर रहे हैं, आप उस पर टैक्स भी पे कर रहे हैं, और आप उस पर जो लीज़ या जो उस बिल्डिंग का रेंट है वो भी आप दे रहे हैं, दैट इज़ बेसिकली द
होल्डिंग टाइम, ऑर्डरिंग टाइम, सेटअप टाइम, ये हो सकता है कि कॉस्ट ऑफ फॉर्म्स, आपका जो लोग है उसके अंदर इन्वॉल्व हैं, दैट विच आर एक्चुअली गेटिंग दीज इन्वेंट्रीज ऑर्डर और सेटअप फॉर यू, दैट इज योर सेटअप कॉस्ट. उसके बाद डिफिकल्ट टू कंट्रोल, इट हाइड्स द प्रोडक्शन प्रॉब्लम. जो मैंने भी शिप की एग्जाम्पल दी थी कि जितनी ज़्यादा आपका इन्वेंट्री लेवल्स हाई होंगे उतनी ज़्यादा आपकी प्रॉब्लम्स आपकी वो कवर अप होती रहती हैं. ठीक है, देन ए बी सी एनालिसिस डिवाइड्स ऑन हैंड इन्वेंट्री इनटू थ्री क्लासेस, ए क्लास, बी क्लास एंड सी क्लास, बट इज यूजली एनुअल वॉल्यूम. हम एक साल के वॉल्यूम पे करते हैं. एंड एनुअल वो जो डॉलर वॉल्यूम होता है वो किसके इक्वल होता है, एनुअल डिमांड मल्टीप्लाई बाय यूनिट कॉस्ट. अब पॉलिसीज बेस्ड ऑफ ऑन ए बी सी एनालिसिस. अब इसके अंदर हम क्या करते हैं, हमने अपने स्टॉक को तीन, इन्वेंट्रीज को तीन कैटेगरीज में हमने डिवाइड किया होता है. डिवेलप क्लास ए सप्लायर्स मोर, गिव टाइटर फिजिकल कंट्रोल ऑफ ए आइटम्स एंड फोरकास्ट आइटम्स ए मोर केयरफुली. जब आप ये तीन चीज़ें देखते हैं तो आपको ये नज़र आएगा कि जो ए के कैटेगरी में जो गुड्स हैं या जो रॉ मटेरियल है, दैट इज़ ऑफ हाईली इम्पॉर्टेंस. ठीक है, यानी वो आपको हमेशा ज़रूरत रहती है, आपने उसको प्रोक्योर करना है. सो आपके जो सप्लायर्स हैं जिन्होंने आपको ए कैटेगरी वाला रॉ मटेरियल देना है, या जो ए कैटेगरी में आता है, दैट हैज़ टू बी, आपका उन सप्लायर्स का बहुत अच्छा रिलेशनशिप होना चाहिए. देन यू हैव अ मच मोर टाइटर कंट्रोल, यानी आपको पता होता है कितने आइटम्स चले गए, कितने आइटम्स आ गए, एंड देन यू फोरकास्ट ए आइटम्स वेरी केयरफुली. अब सिमिलरली सेकेंड आपका कैटेगरी आ जाती है बी, विच आर ऑफ लेस इंपॉर्टेंस या इंटरमीडिएट इंपॉर्टेंस के अंदर, सी बिल्कुल आपकी लेस के. सो ए बी सी में वो क्या कर देते हैं कि हमने क्लासिफिकेशन इस तरीके से की होती है, बिकॉज इट इज़ इम्पॉसिबल कि आप सारी इन्वेंट्री को एकदम सारा देख रहे थे. तो जिस मटीरियल की सबसे ज़्यादा ज़रूरत होती है, जिस रॉ मटीरियल की, आप उसको ए कैटेगरी के अंदर डाल देते हो, जिसके इंटरमीडिएट होते उसको बी, और कुछ होता है सी में. मसलन आपका फॉर एग्ज़ाम्पल गम होगी, या ये जो कुछ ऐसी स्टेशनरी होती है जो कि आपको सालों साल के बाद इस्तेमाल आपने करनी होती है, नो दैट इज़ योर सी कैटेगरी, जो सबसे ज़्यादा कम होती है. सो ए क्लास में आपका जो परसेंटेज वॉल्यूम आता है, दैट इज़ अराउंड 80%. उसके बाद बी में 15 और सी में आप 5% करते हैं. तो 15, 30, 55% ऑफ द इन्वेंट्री आइटम्स आपका इनके अंदर कवर अप होता है. अब क्या होती है, वो दैट इज़ बेसिकली नोन एज द ए बी सी एनालिसिस. नाउ कम योर साइकिल काउंटिंग. साइकिल काउंटिंग क्या होता है, फिजिकली काउंटिंग अ सैंपल ऑफ टोटल इन्वेंट्री ऑन अ रेगुलर बेसिस. जी एच मिलिट्री में यही साइकिल काउंटिंग यूजली ज़्यादा होती है. ठीक है, यूजली ऑफन विद ए बी सी क्लासिफिकेशन, ए आइटम्स आर काउंटेड वेरी ऑफन, उसके बाद ऑलमोस्ट डेली. एंड वॉट आर द एडवांटेजेस ऑफ साइकिल काउंटिंग. Number one, it eliminates shutdown and interruption of production necessary for annual physical inventory. तो आप जब फिजिकली उसको काउंट कर रहे हैं तो आपको पता होता है कि कौन सी चीज़ जा रही है, कौन सी चीज़ कितनी रह गई है, और हमने कब ऑर्डर करनी है. ठीक है, इट एलिमिनेट्स एनुअल इन्वेंट्री एडजस्टमेंट. सो वो जब चीज़ डेली कर रहे हैं तो वो जो एनुअल इन्वेंट्री एडजस्टमेंट्स कर रहे हैं, देन यू डोंट हैव टू डू इट. इट प्रोवाइड्स ट्रेंड पर्सनल टू ऑर्डर द एक्यूरेसी ऑफ इन्वेंट्री. ठीक है, it allows the cause of errors to be identified and remedial action to be taken. jaldi isme ho jata cycle counting ke andar, and maintains accurate inventory records. Now what are the techniques for controlling service inventory include. ab agar aapne controls apne acche establish karne hain to good personnel selection, aapka jo aadmi hota hai, remember ki maine jo kaha tha ki aap intihai ek honest kism ka aadmi aap inventory management pe rakhte hain. And good personnel selection, training and discipline, tight control of incoming shipments and effective control of all goods leaving the facility. क्योंकि इसके अंदर आपकी सबसे ज़्यादा वो क्या कहते हैं इन्वेंट्री मैनेजमेंट के अंदर, अगर आपकी इन्वेंट्री मैनेजमेंट सही नहीं हो रही, सो देन दिस कैन एक्चुअली कॉन्ट्रीब्यूट टू अ लॉट ऑफ प्रॉब्लम्स. ठीक है, आपके कितने गुड्स आए, कितना रॉ मटेरियल आया, इसके अंदर सबसे ज़्यादा आपकी धांधली, चलो दैट मे बी एन पोलिटिकल अप्रोप्रिएट वर्ड, वो ज़्यादा हो सकती है अगर आपकी इन्वेंट्री मैनेजमेंट ठीक नहीं हो रही. अब आ जाती है आपकी सेकेंड पॉइंट, दैट इज़ बेसिकली योर इंडिपेंडेंट वर्सेज डिपेंडेंट डिमांड.
अब इंडिपेंडेंट डिमांड क्या होती है, डिमांड फॉर आइटम इज इंडिपेंडेंट ऑफ डिमांड फॉर एनी अदर आइटम, कि जी दैट इज आपने एक गुड डिमांड किया एंड दैट इज इंडिपेंडेंट ऑफ अदर आइटम्स, ये नहीं कि जब अगर वो खत्म होगा तो मैंने ये भी लेके आना, नो इट इज इंडिपेंडेंट, ठीक है, डिमांड फॉर आइटम इज इंडिपेंडेंट ऑफ डिमांड फॉर एनी अदर आइटम. डिपेंडेंट डिमांड क्या होता है, डिमांड फॉर आइटम इज डिपेंडेंट अपॉन डिमांड फॉर सम अदर आइटम, कि ठीक है अगर आप ये मंगवा रहे हैं तो आपको फिर दूसरा आइटम भी मंगवाना पड़ेगा. इन्वेंट्री कॉस्ट हमने पढ़ ली हैं, बेसिकली होल्डिंग कॉस्ट, ऑर्डरिंग कॉस्ट एंड सेटअप कॉस्ट. आई एम नॉट गोइंग इन टू डिटेल्स बट यू कैन ईजली गो थ्रू द स्लाइड्स. नाउ होल्डिंग कॉस्ट होती कौन कौन सी है, इसके अंदर आपकी आती है ऑब्लेसेंस, उसके बाद इंश्योरेंस, एक्स्ट्रा स्टाफिंग, इंट्रस्ट, पिल्फरेज, डैमेज, वेयर हाउसिंग, और ये आपकी सारी क्या है, कैरिंग कॉस्ट हैं या होल्डिंग कॉस्ट हैं. अब डिफरेंट इसकी रेंजेज इन्होंने एक्सप्लेन की हुई हैं होल्डिंग कॉस्ट की. अगर आपकी हाउसिंग कॉस्ट है, बिल्डिंग रेंट, डेप्रिसिएशन, ऑपरेशन, टैक्सेस, इंश्योरेंस, वो आपकी 6% आपकी उसकी वैल्यू है. मटीरियल हैंडलिंग कॉस्ट है, इसके अंदर आपकी इक्विपमेंट आ जाती है, लीज आ जाती है, डेप्रिसिएशन, पावर, ऑपरेटिंग कॉस्ट, ये आपकी 3% होती है. उसके बाद लेबर कॉस्ट फ्रॉम एक्स्ट्रा हैंडलिंग 3% है. उसके बाद इन्वेस्टमेंट कॉस्ट आपकी 11% तक जाती हैं. पिल्फरेज, स्क्रैप, ये आपका 3% होता है. ओवरऑल आपकी जो कैरिंग कॉस्ट आ जाती है, इंसान को अगर हम सम अप करें तो अप्रॉक्सीमेटली 26-27% आपकी आएगी, ठीक है. ऑर्डरिंग कॉस्ट में कौन कौन सी आपकी ऑर्डरिंग कॉस्ट होती है, कि कौन सी सप्लायर्स हैं, फॉर्म्स हैं, ऑर्डर प्रोसेसिंग में कितना टाइम लगता है, आपका जो क्लरिकल सपोर्ट होता है, ठीक है. और सेटअप कॉस्ट के अंदर कि जी आपकी क्लीन अप कॉस्ट होती है, भी आपने मशीन यूज़ की, उसकी मेंटेनेंस होनी है, रीटूलिंग कॉस्ट है, एडजस्टमेंट कॉस्ट है, ये सारी आपकी सेटअप कॉस्ट आ जाती हैं, ठीक है. अब इन्वेंट्री मॉडल्स हेल्प आंसर द इन्वेंट्री प्लानिंग क्वेश्चंस. ओके, अब क्या है आपका फिक्स्ड ऑर्डर क्वांटिटी मॉडल. अब इसके अंदर आपके तीन आते हैं, वन इज योर ईओक्यू, इकोनॉमिक ऑर्डर क्वांटिटी, नंबर टू इज योर प्रोडक्शन ऑर्डर क्वांटिटी एंड नंबर थ्री इज योर क्वांटिटी डिस्काउंट. दूसरे कौन से आ जाते हैं आपके मॉडल में, आ जाता है आपका प्रोबेबिलिस्टिक मॉडल्स. प्रोबेबिलिस्टिक मॉडल्स के अंदर क्या आता है आपके, फिर क्या आ जाता है, फिक्स ऑर्डर पीरियड मॉडल्स एंड लेट्स टॉक अबाउट द फर्स्ट वन, ईओक्यू, ठीक है. दैट इज बेसिकली योर फिक्स्ड ऑर्डर क्वांटिटी मॉडल आपका आ जाता है. अब ईओक्यू की कुछ अजम्पशंस हैं. ईओक्यू में सबसे पहले आपको पता होना चाहिए नोन एंड कांस्टेंट डिमांड, क्या आपकी डिमांड क्या है आपको पता है. उसके बाद नोन एंड कांस्टेंट लीड टाइम, यू नो द लीड टाइम. देन इंस्टेंटेनियस रिसीट ऑफ मटेरियल. उसके बाद आपका नो क्वांटिटी डिस्काउंट्स, ठीक है. ये आपकी अजम्पशंस हैं कि आपकी नोन एंड कांस्टेंट डिमांड हो, आपका लीड टाइम भी नोन हो, उसके बाद आपका इंस्टेंटेनियस रिसीट ऑफ मटेरियल हो, एकदम आपको मिल जाए एंड नो क्वांटिटी डिस्काउंट. इसके अंदर आपको क्वांटिटी डिस्काउंट नहीं मिलेगी, यानी इसका मतलब है आप ये ना करेंगे अगर मैं बल्क में ले लूँगा तो मुझे उस पर डिस्काउंट मिल जाएगा. उसके बाद ओनली सेटअप कॉस्ट एंड होल्डिंग कॉस्ट, इसके अंदर सिर्फ आपकी सेटअप और होल्डिंग कॉस्ट होती है, नो स्टॉकआउट्स, आपके स्टॉकआउट्स भी नहीं आते. दीज आर द अजम्पशंस. अब अगर आप देखें तो आपने इस चार्ट के ऊपर एक साइड पे आपका टाइम आ रहा है, ऑन द अदर साइड इज इन्वेंट्री लेवल. अब आपने एक मिनिमम, एक मैक्सिमम ऑर्डर लिया हुआ है, ठीक है, और एक आपने एवरेज इन्वेंट्री लेवल लिया हुआ है. जैसे ही वो उसको टच करता है तो आप ऑर्डर नया कर देते हो और आपका इस तरह चलता रहता है. दैट इज बेसिकली द अपर साइड जो आपकी आ रही है, दैट इज यूजेज रेट. और जैसे ही वो उस वेज को नीचे जाता है, उस लेवल पे आता है, आप एकदम उसको करते हैं. सो आपका स्टॉक आउट नहीं होता, आपके पास हमेशा एक मिनिमम लेवल होता है. सो दैट इज बेसिकली योर ईओक्यू. हाउ मच टू ऑर्डर. अब आप देखें कि ऑर्डर आपका वर्टिकल एक्सिस के ऊपर आपकी है कॉस्ट एंड ऑन द हॉरिजॉन्टल एक्सिस दैट इज योर ऑर्डर क्वांटिटी. नाउ व्हाट वी आर डूइंग इज दैट वी आर एक्चुअली पुटिंग, कि जी आपकी जो सेटअप कॉस्ट है वो जैसे जैसे टाइम आ रहा है तो वो आपकी कम हो रही होती है. होल्डिंग कॉस्ट जैसे जैसे टाइम इंक्रीज हो रहा है वो आपकी इंक्रीज हो रही है, और टोटल कॉस्ट पहले कम हो रही है फिर वो इंक्रीज हो रही है, ठीक है. दैट इज द ऑर्डर. सो व्हाई होल्डिंग कॉस्ट इंक्रीजेस, क्यों आपको अगर आप ये पिछले ग्राफ में देखें तो होल्डिंग कॉस्ट का टेबल क्यों इंक्रीज क्यों हो रहा है. मोर यूनिट्स मस्ट बी स्टोर इफ मोर आर ऑर्डर्ड, ठीक है ना. अगर आप ज़्यादा ऑर्डर करोगे तो आपको होल्डिंग कॉस्ट करनी पड़ेगी, ठीक है. नाउ
कॉस्ट स्प्रेड ओवर वाई ऑर्डर कॉस्ट डिक्रीज. अब अगर ये पीछे वाला डायग्राम आप फिर से देखें तो आपका ऑर्डर कॉस्ट क्या हो रहा था, वो आपका कम हो रहा था. नाउ वी आर गोइंग इनटू द रीजन दैट वाई ऑर्डर कॉस्ट इज डिक्रीजिंग, कॉस्ट इज स्प्रेड ओवर मोर यूनिट्स. लेकिन जैसे जैसे आपकी ज्यादा यूनिट्स होते जाएंगे उतनी ज्यादा आपकी कॉस्ट क्या होती जाएगी, कम होती जाएगी. ठीक है, ओवर हियर. अब डिराइविंग एन ईओक्यू, सबसे पहले आप अपना डिवेलप एन एक्सप्रेशन फॉर सेटअप और ऑर्डरिंग कॉस्ट, फिर डिवेलप एन एक्सप्रेशन फॉर होल्डिंग कॉस्ट, उसके बाद सेट सेटअप कॉस्ट इक्वल टू होल्डिंग कॉस्ट, दोनों को इक्वेट किया एंड सॉल्व द रिजल्टिंग इक्वेशन फॉर द बेस्ट ऑर्डर क्वांटिटी. तो आपको जब आप होल्डिंग कॉस्ट इज इक्वल टू योर सेटअप कॉस्ट तो आपको ईओक्यू पता चल जाता है. ठीक है, दिस इज द ऑर्डर. ईओक्यू के इक्वेशंस हैं ये, अगर आप देखेंगे इसके अंदर आपकी ऑप्टिमल ऑर्डर क्वांटिटी किस तरह निकलती है, 2 मल्टीप्लाई बाय डिमांड मल्टीप्लाई बाय सेटअप डिवाइडेड बाय होल्डिंग कॉस्ट, और इसका आप अंडर रूट ले लें. एक्सपेक्टेड नंबर ऑफ ऑर्डर्स कैसे निकलते हैं, डिमांड पर ईयर डिवाइडेड बाय आपका क्यू स्टार, दैट इज बेसिकली योर ऑप्टिमल ऑर्डर क्वांटिटी. उसके बाद एक्सपेक्टेड टाइम बिटवीन ऑर्डर्स, वर्किंग डेज डिवाइडेड बाय ईयर डिवाइडेड बाय कैपिटल एन. उसके बाद आपका स्मॉल डी क्या होता है, डिमांड पर ईयर डिवाइडेड बाय वर्किंग डेज पर ईयर. और आपका जो आर ओ पी है जो यहाँ पे भी आपने कैलकुलेट किया था, दैट इज बेसिकली स्मॉल डी मल्टीप्लाई बाय एल, और एल इज बेसिकली योर लीड टाइम्स इन डेज. सो आर ओ पी आपका क्या होता है, द री ऑर्डर पॉइंट, क्या आपने कब उसको ऑर्डर करना है. ठीक है, अब सेकेंड आपका आ जाता है ईओक्यू के बाद आपका प्रोडक्शन ऑर्डर क्वांटिटी मॉडल. प्रोडक्शन ऑर्डर क्वांटिटी मॉडल क्या करता है, इट आंसर्स हाउ मच टू ऑर्डर एंड व्हेन टू ऑर्डर. इट अलाउज पार्शियल रिसीट ऑफ मटेरियल, अदर ईओक्यू अजम्पशंस वही अप्लाई हो रही हैं. ठीक है, इट इज सूटेड फॉर प्रोडक्शन एनवायरनमेंट, मटेरियल्स प्रोड्यूस्ड यूज इमीडिएटली, प्रोवाइड्स प्रोडक्शन अलॉट साइज, देन लोअर होल्डिंग कॉस्ट देन द ईओक्यू मॉडल. यहाँ पे होल्डिंग कॉस्ट आपकी कम होती है इस प्रोडक्शन ऑर्डर क्वांटिटी मॉडल है. नाउ रीजंस फॉर वेरिएबिलिटी इन प्रोडक्शन, प्रोडक्शन क्यों वेरिएशन, प्रोडक्शन में वेरिएशन क्यों आ रही होती है. नंबर वन, मोस्ट वेरिएबिलिटी इज कॉज्ड बाय वेस्ट बाय पुअर मैनेजमेंट एंड स्पेसिफिक रीजंस आर इंक्लूड. नंबर वन, क्यों आपकी पुअर मैनेजमेंट हो रही है, मे बी आपने एम्प्लॉयज के साथ नहीं सही किया, उनके साथ मैनेजमेंट नहीं हो रही, उनकी मशीन सप्लाइज प्रोड्यूस यूनिट्स दैट डू नॉट कन्फर्म टू स्टैंडर्ड्स आर लेट एंड आर नॉट इन द प्रॉपर क्वांटिटी, दैट इज़ वन ऑफ द प्रॉब्लम्स. ठीक है, कि आपकी प्रोडक्शन में वेरिएशन आएगी, जो आपने चीज़ें बनाई वो आपके उन स्टैंडर्ड्स को फुलफिल ही नहीं करती. नंबर टू, इन एक्यूरेट इंजीनियरिंग ड्राइंग्स और स्पेसिफिकेशन, आपने जो जब आप प्रोडक्ट डिज़ाइन बना रहे थे या जब आप प्रोसेस डिज़ाइन कर रहे थे, वो आपकी इन एक्यूरेसी है. देन प्रोडक्शन पर्सनल ट्राई टू प्रोड्यूस बिफोर ड्राइंग और स्पेसिफिकेशन आर कम्प्लीट, रादर देन लेटिंग द पेपर वर्क बींग डन, सारी ड्राइंग्स वगैरह देख लो, पहले अपनी प्रोडक्शन स्टार्ट कर देते हैं. एंड एक ये भी आपकी वेरिएशन इस वजह से भी आती है क्योंकि हमें कस्टमर की डिमांड का पता नहीं, डिमांड इज अननोन. अब आपका क्या आ जाता है, क्वांटिटी डिस्काउंट मॉडल. अब व्हाट वी आर डूइंग इन क्वांटिटी डिस्काउंट मॉडल इज बेसिकली इट इज आंसरिंग हाउ मच टू ऑर्डर एंड व्हेन टू ऑर्डर, सेम जो सारे आपके मॉडल्स कर रहे हैं. देन इट अलाउज क्वांटिटी डिस्काउंट्स, रिड्यूसेस प्राइस व्हेन आइटम इज परचेज्ड इन लार्ज क्वांटिटीज. ये आपको नाम से पता चल रहा है क्योंकि द मॉडल इज समथिंग, जब आप बल्क में ज्यादा ऑर्डर करते हैं तो आपको ऑब्वियसली उसके ऊपर डिस्काउंट मिलती है. बाकी सारी ईओक्यू की अजम्पशंस यहाँ पे अप्लाई करती हैं. ट्रेड ऑफ इज बिटवीन लोअर प्राइस एंड इंक्रीज्ड होल्डिंग कॉस्ट, जब आप प्राइस आपकी लोअर होगी, आपने ज्यादा चीज खरीदी, अब आपकी होल्डिंग कॉस्ट क्या हो जाएगी, वो आपकी इंक्रीज हो जाएगी. ठीक है, अब डिस्काउंट नंबर 1, 2, 3, डिस्काउंट क्वांटिटी आप देखिए 0 से 999 है, 1000 से 1999 है और 2000 से ओवर है. जब वो 0 से अप्रॉक्सीमेटली 1000 जब खरीदा तो देयर इज नो डिस्काउंट, जब उसको 2000 खरीदा तो 4% हो रहा है, और उसके बाद जब 3000 जब 2000 अबव खरीद रहा है तो उसको 5% डिस्काउंट होता है. अब डिस्काउंट प्राइस क्या हो रही है, दैट इज बेसिकली $5, 4.80 और 4.75. तो सबसे ज़्यादा उसको मैक्सिमम डिस्काउंट मिलता है जब वो 2000 या उससे ज़्यादा ऑर्डर करता है. ठीक है, सो इन दिस वे वी एक्चुअली स्टार्ट थिंकिंग कि अभी आप ज़्यादा खरीद लो, रॉ मटेरियल है मेरे पास, लेकिन उसकी फिर होल्डिंग कॉस्ट आपकी क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी. बट इट ऑल्सो डिपेंड्स कि जी आपकी प्रोडक्शन कैसी है,
आपको ये पता है कि अगर मैं ज़्यादा चीज़ ज़्यादा रॉ मटेरियल ख़रीद रहा हूँ तो ऑब्वियसली मेरी उसकी प्रोडक्ट की डिमांड भी ज़्यादा है और मैं जल्दी उसको कंज्यूम कर लूँगा। बट इट डिपेंड्स कि जी अगर आपका पेरिशेबल आइटम है, अगर आप इतने ज़्यादा पेटियाँ ख़रीद लें मैंगोज़ की और आपको जी मैं इनको पूरी मार्केट के अंदर सप्लाई करूँगा तो यू आर नॉट द ओनली वन, देर आर अदर कंपेटिटर्स ऑल्सो। और अगर आपने इतना ख़रीद लिया वो पेरिशेबल आइटम है और वो जल्दी ख़राब हो जाएगा, सो उसकी होल्डिंग कॉस्ट ज़्यादा है। एक और बड़ा इंटरेस्टिंग फिनोमेना है कि कराची के अंदर जो वेयर हाउसिंग होती है, जो मटेरियल्स वगैरह रखे होते हैं, दैट हैज़ टू बी, उसकी कॉस्ट मेंटेनेंस कॉस्ट ज़्यादा है क्योंकि वहाँ पर ह्यूमिडिटी ज़्यादा है, तो वहाँ पे आपकी चीज़ों की स्टोरेज करना ज़रा डिफ़िकल्ट है एज़ कम्पेयर टू जहाँ पे एयर ड्राई है, वहाँ पे आप स्टोर ईज़िली कर सकते हैं। इट ऑल्सो डिपेंड्स कि आपका वेदर कैसा है, आपने अपनी इन्वेंट्री कहाँ पर रखी हुई है। अगर आपने ये पंजाब या KPK या ऐसी जगह रखी है तो वेदर इज़ मच बेटर, इट्स नॉट ह्यूमिड, सो देयरफॉर आपको उतनी ज़्यादा कॉस्ट नहीं पड़ती। अब आ जाते हैं नंबर टू, आपकी प्रॉब्लिस्टिक मॉडल्स। प्रॉब्लिस्टिक मॉडल्स में इट आंसर्स हाउ मच एंड व्हेन टू ऑर्डर, सारी इन्वेंट्री मॉडल्स यही आपको बता रहे होते हैं, लेकिन इट डिपेंड्स के आप कौन सा मॉडल फॉलो करते हैं गिवन द नेचर ऑफ योर बिजनेस, गिवन द अमाउंट ऑफ हाउ मच यू वांट टू हैव इन्वेंट्री फॉर, कितनी आपकी कैपेसिटी है। अलाउज डिमांड टू वेरी, अब प्रॉबिलिटी के अंदर क्या होता है, हमने पिछले में डिमांड को क्या रखा हुआ था, वी न्यू द डिमांड, ठीक है, डिमांड वॉज नॉट चेंजिंग, बट ओवर हियर वी लेट द डिमांड टू वेरी और फॉलोज नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन और बाकी EOQ की अजम्पशन सेम अप्लाई होती हैं। कंसिडर सर्विस लेवल एंड सेफ्टी स्टॉक, सर्विस लेवल क्या होता है, प्रॉबिलिटी वन माइनस प्रॉबिलिटी ऑफ स्टॉक आउट, हायर सर्विस लेवल मीन्स मोर सेफ्टी स्टॉक, यानी आपने सेफ्टी स्टॉक रखा होता है, मोर सेफ्टी स्टॉक मीन्स ज़्यादा जल्दी आपने उसको रिप्लेनिश करना, उसको ऑर्डर करना होता है, ठीक है। नाउ कम्स प्रॉबिलिस्टिक मॉडल्स के अंदर व्हेन टू ऑर्डर। अब आप देखें कि जी ऑन द हॉरिजॉन्टल एक्सिस देर इज टाइम, ऑन द वर्टिकल एक्सिस देर इज ऑप्टिमल ऑर्डर क्वान्टिटी, और ये जो इन्वेंट्री लेवल्स आ गया। अब आपने जो किया ना, आपने हमने ऊपर देखे नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन बन रही है, एंड देन व्हाट यू आर डूइंग इज़ कि आपने एक रीऑर्डर पॉइंट रखा हुआ है ROP। अब ROP जैसे ही उस ऑप्टिमल से जब ROP की तरफ आ रहे होते हैं, आपका जैसे ही फॉल करता है, आप वहाँ से अपनी इन्वेंट्री को क्या कर देते हैं कि जी मैंने उसको ऑर्डर करना है, ठीक है, यू डोंट लेट गो बिलो द ROP, ठीक है। सो उसके अंदर आपने ऑर्डर प्लेसिंग करनी होती है, लीड टाइम होता है, फिर रिसीव टाइम आपका और होता है, तो दिस इज़ हाउ द प्रोसेस मूव्स ऑन। अब आता है फिक्स्ड पीरियड मॉडल। फिक्स्ड पीरियड मॉडल सेम आंसर, हाउ मच टू ऑर्डर, ऑर्डर प्लेस्ड एट फिक्स्ड इंटरवल्स, कि हमने हर महीने ऑर्डर करना है। इन्वेंट्री ब्रॉट अप टू अ टारगेट अमाउंट, अमाउंट ऑर्डर्ड वेरीज, क्या आपने हर महीने चेक किया। नाउ दिस इज़ बेसिकली वॉट यू डू एट होम, कि जी हमारा यहाँ पे फिक्स पीरियड मॉडल है, आफ्टर 30 डेज आपने शॉपिंग तो करने जाना है, ग्रोसरी शॉपिंग। लास्ट ईयर आपने तेल इतना कंज्यूम नहीं किया, सो दिस टाइम आप इस वाले महीने आप तेल नहीं मंगवाएंगे। शुगर आपने ज़्यादा कंज्यूम कर ली तो अब आप शुगर ज़्यादा लेके आएंगे, तो आपकी जो अमाउंट का ऑर्डर होता है वो क्या होता है, वेरी हो रहा होता है। उसके बाद नो कंटिन्यूस इन्वेंट्री काउंट, कि आप फिक्स्ड पीरियड में क्योंकि आपने उस 30 डेज को, तो आप इन्वेंट्री को डेली काउंट नहीं कर रहे होते, तो इससे क्या होता है, एक प्रोबेबिलिटी हो सकती है स्टॉक आउट हो सकता है बिटवीन द इंटरवल्स। यूजफुल, इट इज़ यूजफुल व्हेन वेंडर्स विजिट रेगुलरली, यानी ये तभी चल सकता है आपका फिक्स्ड पीरियड मॉडल, अगर जो आपके वेंडर्स हैं जिनसे आप मटीरियल लेते हैं वो आपको रेगुलरली विजिट करें, ताकि आप उनको बताते रहा करें कि जी आप मुझे ये चाहिए। प्रॉक्टर एंड गैम्बल रिप्रेजेंटेटिव और कॉल्स एवरी 2 वीक्स, हर 2 हफ्ते के बाद वो कॉल करेगा कि जी सर कौन सा सामान चाहिए, क्या करना है, एंड दे विल ऑलवेज डू दैट, सो दैट दैट पॉइंट दे आर यूजिंग द फिक्स्ड पीरियड मॉडल। देन कम्स योर फिक्स्ड पीरियड मॉडल के बाद, अब जो हमने बात करनी है, दैट्स बेसिकली कि हमने इन्वेंट्री के डिफरेंट सिनेरियोज पढ़े, ठीक है, वी हैव टॉक्ड अबाउट कि जी आपके प्रोबेबिलिटी मॉडल्स हैं, आपके नॉन प्रोबेबिलिटी मॉडल्स हैं, आपकी डिपेंडेंट डिमांड है, आपकी इंडिपेंडेंट डिमांड है। नाउ कमिंग ऑन टू द रूल ऑफ थंब, कि एवरी एज एन ऑपरेशंस मैनेजर वी आर नॉट टॉकिंग अबाउट कि जी आप कितनी आपने वो इन्वेंट्री, ऑब्वियसली दैट इज अ बिग क्वेश्चन कि आपने इन्वेंट्री कितनी रखनी है, बट द क्वेश्चन कम्स, कंप्यूटर मॉडल्स भी आपको बता रहे होते हैं, लेकिन एक फैक्टर को हम वो जिसे कहते हैं एलिमिनेट नहीं कर सकते, देयर इज ऑलवेज अनसर्टेनिटी।
सो सबसे बड़ा जो चैलेंज होता है एक ऑपरेशंस मैनेजर का वो ये होता है कि जी आपने इस अनसर्टेनिटी को किस तरह मिनिमाइज करना है. नाउ माय इंटरेक्शन विद डिफरेंट इन्वेंटरी मैनेजर्स इज बेसिकली कि हाउ डू यू मिनिमाइज द अनसर्टेनिटी. और एक बड़ा जो आपको पेट आंसर मिलता है कि जी वी मेंटेन द इन्वेंटरीज. ऑब्वियसली यू आर मेंटेनिंग द इन्वेंटरीज, यू वांट टू कीप द functions, you want to keep the working of the organization smooth, ठीक है, इस वजह से आप अपनी इन्वेंट्री रखते हैं. बट ऑन द अदर साइड आपने ये भी देखा कि हर इन्वेंट्री को रखने के लिए देर आर कॉस्ट्स, ठीक है. कुछ कंपनीज कहती हैं जी सॉरी वी डोंट वांट टू कीप इन्वेंट्रीज, हम सीधा जब प्रोडक्ट हमारा बिकता है हम सीधा शॉप्स पे डिलीवर कर देते हैं. दे उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी बिकॉज इन्वेंट्री मैनेजमेंट इज डिफिकल्ट. इन्वेंट्री मैनेजमेंट में आपका क्या आ रहा होता है कि जी आपने उसको अगर मेंटेन भी करना है सो यू नीड टू हैव सम एक्सपर्ट्स. अब ये जो एक्सपर्ट्स होते हैं दे नीड टू काउंटर द अनसर्टेनिटी. हाँ, आपने इस अनसर्टेनिटी को ही तो मिनिमाइज करने के लिए आपने इन्वेंट्री करना शुरू की, ठीक है, कि जी आपको आपकी प्रोडक्शन क्या रहे स्मूथ रहे, ठीक है. नाउ द बिगर क्वेश्चन कम्स कि जी अगर तो आप इस अनसर्टेनिटी को क्या हम मेजर कर सकते हैं. अगर तो आपने मेजर कर लिया इसका मतलब फिर तो आपका इन्वेंट्री मैनेजमेंट सिस्टम बहुत अच्छा. Amazon ने इतना ज़्यादा इसके ऊपर काम किया है कि जी ओके हाउ टू, बट कैन वी अंडरस्टैंड द कंज्यूमर बिहेवियर के कब उसको ट्रिगर एकदम करे और एकदम उसकी डिमांड ज़्यादा हो जाती है एंड व्हेन ही सेज कि जी अब डिमांड आप कम कर दें तो डिमांड आपकी कम हो जाती है. सो दैट इज़ अ डिफिकल्ट थिंग टू डू, ठीक है. नाउ इन्वेंट्री इज़ वन ऑफ द वेज ऑफ होल्डिंग इट अप, बट माय क्वेश्चन टू यू इज़ दैट इज़ देयर एनी अदर वे ऑफ making your uncertainty to a minimum level? They can be, ठीक है. अब उसके लिए लोगों ने क्या किया हुआ है, forecasting models रखे हुए हैं. Depending upon the forecast, वो उसकी basis पे अपनी strategies बना रहे होते हैं. Depending upon कि जी आपकी forecast कैसे आती है उससे वो अपनी uncertainty को क्या कर रहे होते हैं, minimize कर रहे होते हैं. Now forecast के लिए अंदर भी different आपके models होते हैं. Now there are two kinds, आपकी जो forecast होते हैं वो भी different types के होते हैं, different अंदर models use कर रहते हैं और आप simultaneously कर रहते हैं. Once you are actually doing any business, you are actually running for a longer, मतलब global में जा रहे हैं तो आपका inventory system बहुत different हो गया as compared to the local, ठीक है. अब यहाँ पे क्या होता है कि एक तो आप अनसर्टेनिटी को डिक्रीज कर रहे हैं, दूसरे आप साइड पे क्या कर रहे हैं, आप फोरकास्ट्स कर रहे हैं कि क्या है मेरी डिमांड, यू आर ट्राइंग टू मेजर द डिमांड, क्योंकि अगर आपको डिमांड पता चल जाती है आप उसके लिहाज से अपनी इन्वेंट्री को मेंटेन रख रहे हैं. थर्ड आप क्या कर रहे हैं, यू आर एक्चुअली आउटसोर्सिंग. अब जो फिनोमेना आता जा रहा है, बिकॉज कीपिंग इन्वेंट्रीज इज एक्सपेंसिव, इट टेक्स लॉट ऑफ कॉस्ट्स, तो लोग अब क्या करते हैं अपनी इन्वेंट्रीज को कम रखते हैं, ठीक है. अगर आप होटल्स में जाएं तो वहाँ पे वो डू यू थिंक मोस्टली आपके पेरिशेबल आइटम है, क्या वो करते होंगे इतना तक खाना बना के रख देते हैं? नो, दे जस्ट कीप इन सच अ वे कि जी मेक टू ऑर्डर हो, कि इन्वेंट्री इतनी पड़ी हुई हो कि जी आपके जो कस्टमर्स का जो डिमांड है वो पूरी हो जाए. रेस्ट दे विल डू इट, दे विल ऑर्डर इट एट द लेटर पॉइंट ऑफ टाइम. ऑन द अदर साइड अगर आप देखें कि आपने फोरकास्ट भी अच्छा कर लिया, आपने ये जो है इन्वेंट्रीज भी आपने अपनी मेंटेन रखी हुई हैं, आपने कस्टमर डिमांड भी आपको पता चल गया, बट स्टिल देयर इज अनदर केवियट, देयर इज स्टिल अनदर लूप होल दैट हाउ यू आर गोइंग टू मेजर द डिमांड, ठीक है. देयर आर डिफरेंट मॉडल्स, देयर आर डिफरेंट टेक्निक्स इन विच यू कैन मेजर द डिमांड, एंड ओवर हियर व्हाट वी आर लुकिंग इनटू इज दैट वंस यू स्टार्ट engaging into the customer service, customers क्या होते हैं कि आपके sometimes आपको बिल्कुल सही demanding बता देते हैं, sometimes they don't. Now when we are looking into such demand models, we have to be very careful. The point what I'm trying to make is कि जी जितना ज़्यादा आप investment करेंगे आपको maybe उसका उतना return ना मिले. So now जो आपका trend आ रहा है, अब वो क्या कर देते हैं, उन्होंने
सप्लायर्स के साथ क्या रखा हुआ है, एक सस्टेनेबल रिलेशनशिप रखा हुआ है, दैट यू विल कम अक्रॉस के जी. जितने भी आप इन्वेंट्री मैनेजमेंट पढ़ेंगे जी, आपके जो वेंडर्स होते हैं या आपके जो सप्लायर्स होते हैं, आप उनके साथ बहुत अच्छा कॉर्डियल रिलेशनशिप रखते हैं. होता ये है दैट वेंडर्स का तो काम ही है कि जो आपको ये दे हैव टू गिव यू द मटीरियल. नाउ व्हाट यू डू इज कि इंस्टेड ऑफ कीपिंग इट इन योर स्टॉक, आपने अपने वेंडर के साथ इतना सस्टेनेबल रिलेशनशिप रखा होता है कि जी आपको जब चाहिए होता है यू जस्ट ऑर्डर देम यू डू इट. दिस इज व्हाट आई हैव फेल्ट इन द करंट ईयर्स कि आपका जो सप्लायर है या जो आपका वेंडर है, ही प्लेज अ वेरी क्रूशल रोल इन टर्म्स ऑफ गिविंग यू द एज और इन टर्म्स ऑफ गिविंग यू अ कुशन कि आपकी प्रोडक्शन मत रुके. नाउ आई एम नॉट टॉकिंग अबाउट वन सप्लायर, I'm talking about multiple suppliers जिनको आपने रखा होता है, क्योंकि अब आपकी कंपनी सिर्फ पाकिस्तान में नहीं है, आपकी कंपनी बाहर भी है, ग्लोबल है. सो आप सिर्फ ने आपने क्या काम करना होता है, आपने सिर्फ स्टैंडर्ड्स डिवेलप किए होते हैं, आपने अपने परफॉर्मेंस मैट्रिक्स बनाया होता है और आप कहते हैं मेरे ये स्टैंडर्ड्स हैं, चाहे वो रशिया से माल मिल जाए, चाहे चाइना से आ जाए, चाहे कहीं से आ जाए, आई जस्ट वॉन्ट दीज थिंग्स टू बी. डू यू रियली थिंक कि KFC का चिकन एक सेंट्रल जगह से पूरी दुनिया में आ रहा है? नो इट्स नॉट. आपने डिफाइन किए हुए स्टैंडर्ड्स. जो नेस्ले पाकिस्तान के अंदर आप दूध पीते हैं, क्या वही नेस्ले स्विट्जरलैंड के अंदर होगा? नो, दैट्स डिफरेंट. स्टैंडर्ड्स आपने बनाए हुए हैं, ठीक है. सो जो पॉइंट आई वांटेड टू मेक वाज कि जी इन्वेंट्री इज इम्पॉर्टेंट, होनी भी चाहिए, आप रखते भी हैं, लेकिन आपकी अपनी कैपेसिटी होती है ना कि आप कहाँ तक उस इन्वेंट्री को रख सकते हैं. सो People have started going out with having वो जो partnerships बना ली हुई हैं कि हमें जब माल चाहिए होगा हम आपसे ले लिया करेंगे, you just keep it. इससे क्या हो जाता है, आपकी inventory management का जो pressure होता है वो आप पे कम हो जाता है, और जैसे जैसे ये pressure आपका कम होता है, you can move into research and development. आप ज़्यादा अपना energy spend करते हैं, आप innovation कर रहे होते हैं, आप अपनी production technique को बेहतर बना रहे होते हैं, rather than काउंटिंग या मंदे को आपने भेजा हुआ कि ओके गो एंड काउंट दीज थिंग्स. सो आपने जो जो इस वक्त जो इन्वेंट्री मैनेजमेंट आ रही है, दैट इज़ बेसिकली कि हाँ यू कीप इट टू अ सर्टेन लेवल, लेकिन जैसे कुछ शॉक्स आते हैं, अब आपके फोरकास्टिंग मॉडल इतने सोफिस्टिकेटेड हैं कि आपको बता देते हैं कि भी ओके समथिंग इज गोइंग टू हैपन, सो यू स्टार्ट बेटर टेकिंग सम मिटिगेशन एक्शंस, ठीक है. बट ऑन द अदर साइड जो मेरा पॉइंट है कि जी आपके जो सप्लायर्स होते हैं दे आर वेरी क्रूशल, ठीक है, और आप अपने सप्लायर्स के साथ वो सस्टेनेबल रिलेशनशिप बनाते हैं. मार्केटिंग वाली जो टीम्स हैं आजकल क्या कर रही थी, दे आर क्रिएटिंग द डिमांड, ठीक है, वो डिमांड क्रिएट करते हैं और वो कहते हैं हम आपके डोर स्टेप पर आपको प्रोडक्ट खुद दे जाएंगे. कंपनी कहती है मैं आपको, क्योंकि वो बीच में से होलसेलर, रिटेलर, आपका जो डिस्ट्रीब्यूटर, उन सारों को वो ख़त्म कर देती है. वो कहते हैं आई कैन ईजी डिवेलप अ लिंकेज विद यू. यूनाइटेड कलर्स ऑफ बेनिटन की आपके पास एग्जाम्पल है. सो द पॉइंट इज कि आपकी इन्वेंट्री मैनेजमेंट इज़ इम्पॉर्टेंट, लेकिन आपकी जो सप्लाई चेन्स हैं वो अगर आपकी बहुत अच्छी हैं तो आप मे भी अपनी इन्वेंट्रीज की कॉस्ट को क्या कर सकते हैं, बहुत ज़्यादा कम कर सकते हैं. बिकॉज इन्वेंट्री कॉस्ट आर एडेड कॉस्ट, एंड इन्वेंट्री उसी वक्त आप रखते हैं जब आपके प्रोडक्ट रनिंग में है, आपका प्रोडक्ट बिकता जा रहा है. लेकिन अगर आपने एक शेल्फ सजा के रखी हुई, उसके अंदर मटेरियल वो बिक ही नहीं रहा, देन व्हाट इज़ द यूज़. अगर आपने रॉ मटेरियल सारा खरीदा, प्रोडक्शन आपकी वो अप्स एंड डाउन्स में हो रही है क्योंकि आपके प्रोडक्ट फाइनल प्रोडक्ट की डिमांड नहीं, देन व्हाट इज़ द यूज़ ऑफ दैट इन्वेंट्री. सो नाउ व्हाट कंपनीज हैव स्टार्टेड डूइंग इज़ कि वो मटेरियल्स आपको रख लेती हैं, उन्हें अपने वेंडर्स के साथ रिलेशनशिप रखे होते हैं, और जब आपको चाहिए होता है दे विल जस्ट कॉल देम. आपका वेंडर के साथ, क्योंकि वो पार्टनरशिप काइंड है या वेंचर है, इन विच वो जो हम कल प्रोक्योरमेंट की करते हैं ना, वर्ल्ड क्लास प्रोक्योरमेंट के लिए आराम से आपका सामान आ जाता है, उसमें वेटिंग टाइम नहीं होता, डिलीवरी डिलेज नहीं होते, तो यू कैन ईजली मैनेज इट. सो दीज आर द न्यू ट्रेंड्स इन इन्वेंट्री कि यू डोंट ट्राई टू कीप इन बिग स्टोर रूम और उसके अंदर आपने सारी चीज़ें रखी होती. आपने अपने पार्टनरशिप इतनी अच्छी रखी होती कि दैट यू कैन ईजली कोलैबोरेट, ईजली कॉन्ट्रैक्ट विद दीज पीपल हु आर एक्चुअली दे आर सप्लायर्स, और ये सप्लायर्स आपको मटीरियल टाइम पे दे देते हैं, ठीक है. सो दैट इज़ बेसिकली नॉट
कम्प्लीटली शंटिंग आउट द व्यू के जी हमारे पास इन्वेंट्री नहीं होनी चाहिए, बट आई एम जस्ट टेलिंग यू कि दिस इज़ हाउ द वर्ल्ड इज़ गोइंग ऑन कि जी कम्पैक्टनेस आती जा रही है, नेटवर्क्स आपके आ रहे हैं, और अब तो हम फर्म्स के अंदर हम न्यूरल ये जो नेटवर्क थेरी अब हम पढ़ाते हैं कि जी नेटवर्क जितना स्ट्रांग है आपको उतनी ज़्यादा इन चीज़ों की ज़रूरत नहीं होती. सो आई विल ट्राई टू put this this network wala jo hai jahan pe aap, which is becoming not a substitute which is becoming a complement for the inventory, I'll place it in your course pack taki wo naya wali cheez padhe, so that you have an idea ki hum ye models padhte hain, they are very good, but there is another thing which is going beyond these models. Till then, take care of yourself and see you in the next lecture. Allah Hafiz.